क्या आपको पता है, दुनिया भर में कई रहस्यमयी जंगल है। उनमें से एक सांघे वन, जो भारत के उत्तराखंड राज्य में स्थित है, अपनी जैव विविधता के लिए जाना जाता है। यहाँ विभिन्न प्रकार के पक्षी पाए जाते हैं। नंबर एक, स्टेपी ईगल। यह ईगल प्रजाति प्रवासी है और सर्दियों के महीनों में उत्तराखंड के जंगलों में देखी जा सकती है। नंबर दो, गोल्डन ईगल। ये एक बड़ी और शक्तिशाली प्रजाति है जो पहाड़ी क्षेत्रों और ऊंचाई वाले जंगलों में पाई जाती है। नंबर तीन, क्रेस्टेड सरपेंट ईगल। यह प्रजाति सांप और अन्य छोटे शिकार का शिकार करती है और इसे अक्सर जंगलों में देखा जा सकता है।